घुस रही है। क्या इन्हें दिक्कत क्या हो रही है डीजे बजने से? पूरे हम अपनी पे आ गए ना तो कार में ये सब बाजा लगवा देंगे। क्या बारात में आदमी कम कार ज्यादा नाचेगी। डीजे महादेव। मैं मरी जाऊंगा भगवान। सोनू। हाँ भाई गांव वालों, जैसे कि तुम्हें पता हो डीजे बंद हो रहे, तो आज एक मिनिस्टर आ रहा हो चाचा के डीजे बंद करने को। आज चाचा को डीजे बंद हो रहा हो, कल को तुम्हारा डीजे बंद हो जाएगा। तो मैं तो एक ही बात कहना चाहूंगा कि एक हो जाओ, और आज हो सके तो जैसे ही मिनिस्टर आवे वहाँ खोपचे में को घेर के लपेट दो। हाँ तो भाई गांव वालों, तुम मेरे गए लो रे तो मारो सगले के सगले डीजे के जयकारे। बदरपुर सालम की जय, सलामपुर वाले महाकाल की जय, रावण डीजे की जय, राम डीजे की जय, पहलवान डीजे की जय, विनोद गुजर डीजे की जय, नोएडा के डीजे की जय, सिकंदराबाद के डीजे की जय, लांसर के डीजे की जय, छोटे मोटे डीजे की जय, सगले डीजे की जय, सगले डीजे ऑपरेटर की जय, ड्राइवर की जय, लाइट की जय, क्रॉसओवर की जय। पूरे सारे अब देखो कौन सा चाचा के डीजे बजने से रोक देवे। अरे वही डीजे ऑपरेटर 2 मिनट को या डीजे बंदी कर ले। वही शायद या शकले पल्ली माई को कर ले। अब क्या तो कहती है, अब क्या मत कहती है, वरना वासु पहले मैं मारूंगा। तो साढ़े तो इतनी देर होगी बकवास करते करते, पहले अपना कार्ड दिखाते रहो। कार्ड कहाँ है? ए बेटा आंख खोल के देख ले यूरो मेरा कार्ड। और साढ़े आज तो तेरे डीजे सीजी करके जाऊंगा मैं साढ़े, जैसे कि तेरे बाप ने बना के दे दिया हमको ये डीजे। डीजे महादेव। पूरे डरे जिम करे आजा बेटा, आज निकाल दूंगा तेरी जिम भी मैं। ये भी हाथ ना हथौड़ा बना रखे, मशीन और बेसर कॉल मन्ना उठा उठा के, समझ गो। हाँ भाई गांव वालों, तुम मेरे गए लो, उठा उठा के मारू यहाँ भी खोपचे में को। अरे वही डीजे मास्टर, पूरे एक आध गाना वाना तो चला दे। अरे चाचा गाने वाने तो मैं चला दूंगा, लेकिन साढ़े की काया ऐसी दब जानी चाहिए जो आज के बाद डीजे माई को भी ना देखे। ओके सोनू।